आज हमारे पास एक ASUS लैपटॉप आया है जो पूरी तरह से कोमा में चला गया है। ऑन करने पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। कस्टमर पहले इसे सर्विस सेंटर ले गए थे, जहां उन्हें बताया गया कि मदरबोर्ड की आत्मा स्वर्ग सिद्धार चुकी है और इसे अब रिपेयर नहीं किया जा सकता। सिर्फ इतना ही नहीं, सर्विस सेंटर ने नया मदरबोर्ड लगाने का खर्च 18,000 से 20,000 रुपए बताया, जिससे कस्टमर की जेब और दिल दोनों कांप गए। लेकिन तभी कस्टमर ने YouTube पर सूरज कंप्यूटर्स की वीडियो देखी, जहां हम मरे हुए लैपटॉप में भी नई जान डाल रहे थे। यही देखकर वो तुरंत अपने बीमार लैपटॉप को लेकर हमारे पास आ गए, इस उम्मीद में कि हम उनके 20,000 रुपए बचा सके। हमारी एक्सपर्ट टेक्नीशियन टीम अब इस लैपटॉप का ऑपरेशन करने जा रही है। पूरी कोशिश होगी कि मदरबोर्ड को रिपेयर करके इसे फिर से जिंदा कर दिया जाए और कस्टमर को नया लैपटॉप खरीदने के सदमे से बचाया जाए। अगर आपके लैपटॉप में भी कोई जिंदगी से जुड़ी समस्या आ गई है तो हमसे संपर्क करें या नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करें। लैपटॉप का बड़ा ऑपरेशन शुरू। इससे पहले कि हम इस मिशन इम्पॉसिबल को अंजाम दें, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, ताकि आपको ऐसी मजेदार और जानदार टेक सर्जरी देखने को मिलती रहे। अब आते हैं असली काम पर। इस लैपटॉप का ऑपरेशन शुरू हो चुका है। हॉस्पिटल इंजीनियर्स इसकी गहरी डायग्नोसिस कर रहे हैं और यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि मदरबोर्ड के किस पार्ट ने काम करना बंद कर दिया है। लेकिन यह कोई आम काम नहीं है। अगर एक छोटी सी भी गलती हुई तो लैपटॉप हमेशा के लिए RIP हो सकता है। ऑपरेशन मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं। 1 घंटे से ज्यादा समय तक लैपटॉप को स्कैन करने के बावजूद हमें कोई खराबी नहीं मिली, लेकिन हम हार मानने वालों में से नहीं हैं। आखिरकार फॉल्टी पार्ट मिल गया। खराब IC इंटीग्रेटेड सर्किट ने इस लैपटॉप की जिंदगी को दांव पर लगा रखा था। अब हमने इसे रिप्लेस कर दिया है और देखना यह है कि ऑपरेशन सफल होता है या नहीं। और लीजिए, जैसे ही हमने लैपटॉप ऑन किया, लाइट जल उठी, मदरबोर्ड ने भी सिग्नल देना शुरू कर दिया और डिस्प्ले भी आ गया। बड़ी सर्जरी पूरी तरह से कामयाब हुई। अब हमारा टेक्नीशियन नहीं बल्कि कस्टमर झूम रहा है। अपने लैपटॉप को वापस जिंदा देखकर उसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं। हम भी इस सफलता पर अपनी पूरी टीम को बधाई देते हैं। अगर आपको यह टेक्निकल सर्जरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि और भी लोग अपने लैपटॉप को हमारी लाइफ सपोर्ट टीम से बचा सकें।